अस्सलाम वालेकुम। आपके पास हाजिर एक नई वीडियो के साथ। मज़दा गाड़ी का नाम है ये। इसकी मोटर किस टाइम चलती है, किस टाइम नहीं चलती, जाम हो जाती है, वो रिप्लेस करेंगे। ये सबसे पहले ये दरवाज़ा बंद करने के लिए मोटर बनाई है। इसके 4 मुँह के पेच लगे होते हैं 2, और ये एक ये लगा 3 पेच 4 मुँह के लगे हुए हैं। ये आपने 4 मुँह के पेच के साथ खोलना है इसे, तो फिर इसका गत्ता उतर जाएगा। ये 4 मुँह का पेच कास ले लिया हमने, बड़े आराम के साथ खो रहे हैं। तकरीबन सब गाड़ियों का ना ऐसे ही खुलता है। दरवाजे का ये गत्ता ऐसे उतारा जाता है। करोला का भी हो गया, मिस्टुबिशी का हो गया, होंडा सिटी का हो गया, होंडा सिटी का हो गया, इसी तरह खुलता है तमाम गाड़ियों का। ये बहुत ही आसान तरीका है, ये आप खुद रिप्लेस कर सकते हैं। ये तीनों पेज आपने 4 मुँह के पेज के साथ खोलने हैं। ये लास्ट पेज है, हम इसको खोल रहे हैं। इसके बाद हम गत्ता नीचे उतारेंगे। इसके अंदर मक्खियाँ लगी होती हैं, अपनी तरफ खींचेंगे, मक्खियाँ लाख निकल जाएगा, मक्खियाँ बाहर, दरवाज़ा का एक गत्ता निकल आएगा बाहर। ये बड़े आराम से अपनी तरफ खींचना है, ये निकल आएगा बाहर। ऐसे उतार लेंगे इसको। ये केबल है, दोनों लॉक अनलॉक वाली वो निकालेंगे, और बटन के साथ जो ग्रिप लगा वो उतार दिया हमने। ये मक्खियाँ लगी हुई हैं जो आपको मक्खियाँ दिखा रहे हैं, ये छोटी छोटी सफ़ेद कलर की मक्खियाँ, इनके लाग फंसे होते हैं इसके अंदर। और ये 3 पेच लगे होते हैं, ये सुराख में मक्खियाँ बैठती हैं और इन सुराख में पेच लगते हैं। ये मोटर है जो ख़राब होगी, इसको हम खोलेंगे। ये ग्रिप है, ये 10 नंबर के बोर्ड लगे होते हैं इसके अंदर। ये 4 मुँह के पेच के साथ भी खोल सकते हैं, और 10 नंबर का टी हैंडल के साथ हम इसे खोल रहे हैं। इसे खोल के हम इसकी जगह न्यू लगा देंगे। ये ग्रिप है और ये 3 बोल्ट है। ये लास्ट वाला बोल्ट हम खोल रहे हैं, इसे उतारेंगे और दूसरी मोटर लगा देंगे। ये प्लास कट की इसके आगे गरारी लगी हुई है, और ये भी लगी, उसके अंदर केबल लगी होती है। ये घूम के केबल को मूव कर देती है गोल सर्कल में घुमा के, और शीशा ऊपर अप डाउन होने लग जाता है। ये वाली हम मोटर तब्दील करेंगे, ऐसे लगा देंगे दूसरी मोटर। बस टाइम ये गरारी भी ख़राब हो जाती है। ये हमने न्यू लगा दी है। अब इसका शीशा ऊपर नीचे करके देखते हैं। ये देख पूरा काम कर रहा है। अब इसका हम गत्ता लगाएंगे। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और आप किसी चीज़ का नॉलेज लेना चाहते हैं वो आप हमें मैसेज करें, कॉल पे बताएं, हम आपको वीडियो बना के देंगे इंशाल्लाह। जैसे हमने खोला था वैसे फ़िट कर दिया ये दरवाज़ा। आपको कोई भी आपकी गाड़ी में मसला है, आप हमें मैसेज करें, आपको वीडियो बना के देंगे इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।